हाय फ्रेंड्स गुड इवनिंग नमस्कार। आज हूँ गुरुवार संध्या। आज संध्या समय अनेक गुरुत्वपूर्ण खबर गुड़िक आसी सबू खबर गुड़िक जाना आपण निहाती आवश्यक रही। आज देश विदेश ठार आरंभ कर राज्य एवं जिले में अनेक घटना घटी तेणु आपण भिडियो संपूर्ण देखिले आज संध्या समय समस्त खबर गुड़िक जानीपारे। डेली डेली यही नुआ नुआ अपडेट पाइबापी आम चैनल को सब्सक्राइब करनी पाखे थी बेल आइकन प्रेस कर दिंतु जहाँफल आमर जब भी नुआ नुआ वीडियो आसो आप सर्वप्रथमे देखिपारे। नंबर 1 नकली विश्वविद्यालय तालिका प्रकाश कला यूजीसी। ओडिशार 2 विश्वविद्यालय यह तालिकाभुक्त रही। यूनिवर्सिटी ग्रांड कमिशन यूजीसी पक्षर नकली विश्वविद्यालय तालिका प्रकाश पाई। यूजीसी यही तालिकार देश में 24 नकली विश्वविद्यालय रही। तालिकाभुक्त यही नकली विश्वविद्यालय मध्य ओडिशार 2टी नकली विश्वविद्यालय ना रही। यही 2टी नकली विश्वविद्यालय है राउरकेला नवभारत शिक्षा परिषद विश्वविद्यालय और बारिपदा नॉर्थ ओडिशा यूनिवर्सिटी ऑफ एग्रीकल्चर एंड टेक्नोलॉजी विश्वविद्यालय। नकली विश्वविद्यालय नहीं यूजीसी सचिव रजनीश जैन यही सूचना देते। छात्र छात्री एवं जनसाधारण मानक जणाई दि जाए बर्तमान 24 निजस्व इच्छा चलुवा शिक्षानुष्ठान यूजीसी नियम को उल्लंघन करुँच नकली विश्वविद्यालय भाव में घोषणा करा जायछि। एही शिक्षा संस्था गुड़िक कौन डिग्री प्रदान करने क्षमता दि जाए ना। यूजीसी नकली विश्वविद्यालय तालिकार यूपी रु सर्वाधिक 8टी विश्वविद्यालय रही बेले दिल्ली रु 7टी और पश्चिमबंग 2टी लेखा नकली कॉलेज रही। से भली कर्णाटक केरल महाराष्ट्र पुडुचेरी आंध्र प्रदेश में गोटे लेखा नकली विश्वविद्यालय रही और ओडिशा रे 2टी नकली विश्वविद्यालय रही। नंबर 2 भुवनेश्वर पेट्रोल पंप विस्फोरण घटना जनकर मृत्यु। राजभवन निकट पेट्रोल पंप रे विस्फोरण घटना जनकर मृत्यु होती। चिकित्साधीन अवस्था कटक बड़ मेडिकल रे जड़े आहत प्राण हराई। यही सूचना देते एसीबी जरूरीकालीन अधिकारी डाक्तर भुवनानंद महारणा। मृतकों नाँ सत्य नायक और घर गंजाम जिले बोली जमापड़ी। शरीर में 60% जली जाइतिला और मुंडरे गभीर आघात लगितिला। गतकाली भेंटिलेटर रखा जाइतिला। पेट्रोल पंप विस्फोरण और अग्निकांड घटना मोट 8 जन आहत होइतिले। सेमानक मध्यरु 2 जनकर अवस्था संकटापन्न थिबारु कटक एसीबी को स्थानांतरित करा जाइतिला। आज सकाळे तांकर मृत्यु होइछि। अन्य मानकर चिकित्सा जारी रहिछि। आहत मानक मागणा चिकित्सा जोगाई देबा पई मुख्यमंत्री घोषणा करिसेंते। नंबर 3 माँ मझी घरियाणी मंदिर हुंडी बाहरिला 64 लाख टंका। रायगड़ा जिलार अधिष्ठात्री देवी माँ मझी घरियाणी हुंडी बुधवार दिन खोल जाइथिला। कोरोना कटकणा भितर कोविड नियम पालन करी यह खोल जाइथिला। हुंडी 63,97,550 टंका नगद आदाय होइछि। यह व्यतीत हुंडी 24 ग्राम सुना 3 किलो 400 ग्राम रूपा बाहरी। दीर्घ 1 वर्ष अधिक समय पर गतकाली हुंडी खोल जाइथिला। गत मार्च मास खोलिबा योजना करा जाइथिला किंतु कोरोना कटकणा यह स्थगित रखा जाइथिला। चैत्र पर्व पूर्वर मंदिरर हुंडी खोल जाए किंतु चलित वर्ष यह पालन करा जाए नाही। तेबे विधि रक्षापी चैत्र पर्व अनुष्ठित होइतिला। तेणु आगामी दशहरा पूर्वर समस्त हुंडी खोल जाइछि। बुधवार दिन सकाळ 10टारे मजिस्ट्रेट और मंदिर परिचालना कमिटी उपस्थिति रे हुंडी खोल जाइतिला। गणति आरंभ होई संध्या 8टार बेले शेष होइतिला। आदाय अर्थ उत्कल ग्राम्य बैंक शाखा रखा जाइछि। सेहि भली सुना और रूपा को जिला कोषागार रे रखा जाइछि। नंबर 4 साइकल चलाइबा अभ्यास रे परिणत करने प्रयास। काली बीएमसी पक्षर हेब साइकल रैली। भुवनेश्वर रे साइकल चलाइबा एक अभ्यास रे परिणत करने उद्यम आरंभ करिछि भुवनेश्वर महानगर निगम। यह प्रोत्साहित करने आसंता 9 तारिख माने काली एक साइकल रैली कराजिबो। यह शिशु भवन छकरू आरंभ होई धौली रे शेष होबार कार्यक्रम रही। यह सहित आगामी दिन में पुणी थरे मो साइकल को सक्रिय करने उद्यम आरंभ कराजिबो एवं लोकमानक मध्य सचेतनता सृष्टि कराजियो बोली बीएमसी पक्षर सूचना दिया जायछि। नंबर 5 आज जन आंदोलन आरंभ कले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज कोविड-19 उपयुक्त आचरण नहीं जन सचेतनता सृष्टि करने जन आंदोलन अभियान शुभारंभ करिसेंती। ये नहीं ट्वीट कर सूचना देते प्रधानमंत्री यही योजना आगक आसुथिबा विभिन्न पर्वपर्वाणी शीत ऋतु और आर्थिक कार्यकलाप खोला जावाक दृष्टि रखी यह आरंभ करा जायछि। जन आंदोलन रे लोकंक भागीदारिता को उत्साहित करबा पई एही अभियान आरंभ करा जायछि। स्वल्प व्यययुक्त एही अभियान रे मास्क पिंधिबा
सामाजिक दूरता रक्षा करने हाथ धोइबा वार्ता उपरे प्राधान्य दियाजिब समस्त द्वारा कोविड-19 शपथ पाठ कार्यक्रम कराजिब केंद्र राज्य और केंद्र शासित अंचलर विभिन्न मंत्रालय और विभाग पक्षरु एने समन्वित योजना को कार्यकारी कराजिब एथिरे अधिक संक्रमणयुक्त जिला बा अंचल को निर्दिष्ट भाव में गुरुत्व दियाजिब समस्त नागरिकों पाखरे सरल और सहजरे पहुँची पारुथिबा वार्ता पहुँचाजिब समस्त गणमाध्यम जरिया यही सूचना दियाजिब कोविड वार्ता प्रचार पई स्थानीय केबल ऑपरेटर सहायता नियाजिब। नंबर 6 राम मंदिर रे लागिब 600 केजी ओजनर घंटी बाजिले शुभिब 10 किलोमीटर पर्यंत अयोध्या राम मंदिर को नहीं सारा देश में श्रद्धालुओं मन में उत्साह लगी रही राम मंदिर निर्माण पर श्रद्धालु माने प्रतिदिन किछि ना किछि सामग्री प्रतिदिन दान करुथिबा कथा शुणिया मिली तेबे ए सब भितर राम मंदिर को मिली एक विराट घंटी राम मंदिर निर्माण होगा पर यह घंटी को मंदिर में लगाजिब मिलिथिबा ए घंटी कौन साधारण घंटी नुहे घंटीर ओजन प्राय 600 केजी रु अधिक ओजन रही तेबे यह घंटीर विशेषत्व हेउची यह बाजिले गोटे थर आखपाख 10 किलोमीटर अंचल पर्यंत शुणाजिब तेबे यह घंटी बाजिले ओम ध्वनि शुणाजिब बोली शुणिया मिलुची। नंबर 7 50 जन युवती को चाकरी देवे सोनू सूद कोरोना महामारी समय अनेक लोकों साहाय्य करिसेंती बॉलीवुड अभिनेता सोनू सूद एबे सोनू सूद 50 जन युवती को चाकरी देवाई प्रतिश्रुति देइचंती झारखंडर एक गाँव में लॉकडाउन जो 50 जन युवती चाकरी हराइथिले ये खबर मिलवा पर सोनू सूद तांको साहाय्य करने आगे आसिचंती सोनामुनि राज नाम जड़े ट्विटर व्यवहारकारी किछि युवती फोटो ट्विटर में शेयर करी सोनू सूद सारे आमे झारखंड धनबाद जिलूर कहूँ लॉकडाउन कारण आम गाँव में 50 जन युवती चाकरी चली जाइए तेणु आमको चाकरी बहुत दरकार अच्छी तेणु आमको साहाय्य करंतु एवं आमको किसी दयाकोरी चाकरी दिंतु तेबे यार प्रतिक्रिया रे सोनू सूद लिखिंट धनबाद रे थिबा एही 50 जन भौणी माने सप्ताह भितर भल चाकरी कराई देवाई मोर प्रतिश्रुति। नंबर 8 जुलाई रे आसिबा कोरोना टीका सारा विश्वर नजर एबे कोरोना टीका उपरे संक्रमण बढ़ुतिया बेले केबे आसिबा कोरोना टीका ये नहीं समस्त अपेक्षा रही अन्यपटे विश्व स्वास्थ्य संगठन चलित वर्ष शेष सुधा कोरोना टीका आसिबो बोली कहबा परे एहाकु नै चर्चा आरंभ होईछि भारत रे एही टीका चलित वर्ष शेष सुधा आसिबो बोली मध्ये लोकंक पाखरे पहुंचाया पई आरंभ करा जायछि योजना जुलाई शेष रे आसिबारे कोरोना टीका बोली वरिष्ठ चिकित्सक डाक्टर सामी सलीम कहते तांको मतरे अमेरिकार राष्ट्रपति निर्वाचन आगरू कोरोना टीका आनिया पई उद्यम करा जाउछि किंतु निर्दिष्ट पर्याय दे टीका प्रस्तुत करने जरूरी बोली डाक्टर सलीम कहते। नंबर 9 राज्य में पुणी आज 3144 जन नुआ आक्रांत चिन्हट राज्य में आज पुणी 30 जिलूर 3144 जन नुआ आक्रांत चिन्हट होती एमानक मध्यरु 1825 जन क्वारंटाइन केन्द्र में थिबा बेले 1319 जन लोकल केस रही तेबे आज 3144 जन आक्रांत को मिसाई राज्य में मोट कोरोना आक्रांत संख्या 2,44,142 पहुंचला एमानक मध्यरु 2,13,672 जन सुस्थ हो सारे आज आक्रांत मानक मध्यरु केउ जिले में केते रहिले आक्रांत जानि नियंतु आज अनुगुल जिले में 128 जन बालेश्वर 72 बरगढ़ 94 भद्रक 101 बलांगीर 86 बौद्धर 1 कटक 234 देवगढ़ 24 ढेंकानाल 73 गजपति 9 गंजाम 38 जगतसिंहपुर 77 जाजपुर 101 झारसुगुड़ा 83 कलाहांडी 124 कंधमाल 116 केन्द्रापड़ा 82 केन्दुझर 63 खोर्धार सर्वाधिक 562 कोरापुट 37 मालकानगिरी 28 मयूरभंज 115 नवरंगपुर 107 नयागढ़ 58 नुआपड़ा 114 पुरी 122 रायगढ़ 29 संबलपुर 136 सोनपुर 86 सुंदरगढ़ 105 और टेस्ट पूल आज 130 जन आक्रांत चिन्हट होती मिसाई राज्य में मोट कोरोना आक्रांत संख्या 2,44,142 पहुंचला। नंबर 10 राज्य में पुणी आज आउ 16 जनकर जीवन नेला कोरोना राज्य में बढ़िबार लगी मृत्यु संख्या आज पुणी आउ 16 जन मृत्युवरण करछंती मिसाई राज्य में मोट कोरोना मृत्यु संख्या 974 को वृद्धि पाई एने स्वास्थ्य विभाग पक्षर सूचना प्रदान करा जायछि तेबे आज केउ जिलूर केते मृत्यु संख्या होईछि जानंतु आज बालेश्वर 4 जन भुवनेश्वर 4 जन झारसुगुड़ा जड़े कलाहांडी 2 जन मयूरभंज 2 जन नयागढ़ 2 जन और सुंदरगढ़
जिल्लारू जणे आज आक्रांत मृत्युवरण करछन्ती। आजिर 16 जण आक्रांत मृत्युवरण करबा परे राज्य रे एबे मोट कोरोना मृत्यु संख्या 974 को वृद्धि पाइछि। नंबर 11 देश में पुणी आज 78,000 नुआ आक्रांत चिन्हट। देश में गत किछि दिन हेब कोरोना आक्रांत संख्या ह्रास पाइबार लगी। पुणी 24 घंटा मध्य आज 78,000 नुआ आक्रांत चिन्हट होइछन्ती। यहाक मिसाई देश में एबे मोट आक्रांत संख्या 68,35,000 पार करिछि। सबुठार बड़ कथा है कि आक्रांत संख्या ठारू सुस्थ संख्या अधिक रही। गत 24 घंटा मध्य 83,011 जन कोरोना आक्रांत सुस्थ हो घर को फेरी एवं 24 घंटा मध्य 971 जनकर मृत्यु होइछि पूरा देश में। केंद्र स्वास्थ्य और परिवार कल्याण विभाग सूचना अनुसार देश में एवं मोट कोरोना आक्रांत संख्या 68,35,657 पहुंचला एवं देश में वर्तमान सुधा मोट मृत्यु संख्या 1,05,526 पहुंची। नंबर 12 पुणी 10 तारिख ठार वर्षा। उत्तर अंडमान सागर और संलग्न पूर्व केंद्रीय बंगोपसागर रे लघुचाप दाना बांधुची। यह अक्टोबर 9 तारिख में लघुचाप परिणत होब। या सहित 10 तारिख में अवपातर रूप नेब। यार प्रभाव में आसंता 11 तारिख ठार ओडिशा रे पुणी अति प्रबल वर्षा हो पारे। उपकूल ओडिशा रे घंटा प्रति 40 ରୁ 50 किलोमीटर बेगर पवन बहिबार संभावना थिबारु मत्स्यजीवी मानक समुद्र भीतर को जीवा पई बारण करा जायछि। जेउ माने गभीर समुद्र भीतर को जाइछन्ति सेमाने 10 तारिख सुधा उपकूल को फेरी आसिया पई कुआ जाइछि। पाणीपाग केन्द्र पक्षरु संभाव्य वर्षा को दृष्टि रखी 11 जिला पई ऑरेंज वार्निंग जारी करा जाइछि। या सहित अलर्ट रहिया पई परामर्श दिया जाइछि। तेबे 11 ରୁ 12 तारिख रे मालकानगिरी कोरापुट गजपति रायगड़ा गंजाम जिले में अति प्रबल वर्षा हो पारे। या सहित पुरी कंधमाल खोर्धा जगतसिंहपुर कलाहांडी और नवरंगपुर जिले में प्रबल वर्षा संभावना मध्य रही। नंबर 13 आज आईपीएल रे किंग्स 11 पंजाब और सनराइजर्स हैदराबाद मध्य मुकाबिला। आज मुहांमुही हेबे किंग्स 11 पंजाब और सनराइजर्स हैदराबाद। उभयों मध्य देखा मिल आज कड़ा टक्कर। पॉइंट टेबल को ऊपर को उठापी दुई दल आज प्रयास करेंगे। आज इंडियन प्रीमियर लीग रे खेल गोटे मैच किंग्स 11 पंजाब और सनराइजर्स हैदराबाद मध्य खेल मैच आज दुबई रे राति 7:30 यह मैच हेबो। पॉइंट टेबल रे वर्तमान षष्ठ स्थान में रही सनराइजर्स हैदराबाद और अष्टम स्थान में रही किंग्स 11 पंजाब। तेणु पॉइंट टेबल को सुधारिया दुई दल प्रयास करेंगे।